ये देखो कितना अच्छा बेबी है। और ये है इसकी मम्मी। चलो इसको साइड में रखते हैं। और ये है जेसीबी। चलो इसको भी साइड में रखते हैं। और ये है एक सुपर बाइक जिस पे बेबी बैठ के चलेगी। देखो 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 बेबी जा रही है। देखो इस बाइक पर बेबी कैसे बैठ के घूम रही है। चलो इस बेबी को अब ऊंट पे बैठाते हैं। देखो देखो ऊंट पे बैठ गई है बेबी। कितना अच्छा लग रहा है। सार्क ओ नो, ये क्या है? बेबी को तो एक शेर और एक कुत्ता ने घेर रखा है। ये बेबी क्यों रो रही है? चलो इस शेर और कुत्ता को भगाते हैं। चलो इस अंकल और आंटी के पास देखो एक गन है। इस गन को लेते हैं, इसको भगाते हैं अभी। चलो ये देखो भाग गया है। चलो इसका बेबी का टोपी दे देते हैं इसको। ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। चलो बेबी को मेला ले जाते हैं। चलो देखो ये ट्रेन पे इसको बैठाते हैं और ये ट्रेन से मेला जाएगी। दो ट्रेन से बैठा के देखो इस पे यहाँ पे बहुत सारा खिलौना है। इसको खरीद के देना है। तो चलो इसके लिए एक ट्रॉली लाते हैं। उस ट्रॉली पे सारा खिलौना लोड करके इसको ले जाना। सबसे पहले है स्कूटरी। उसके बाद ये सारा खिलौना जितना भी है, हाथी हो गया, ये हो गया डॉग, ये शेर, सबको लोड करके यहाँ पे रख देते हैं। उसके बाद एक पैरोट, डायनासोर, ये हो गया ऊंट, सारा चलो बेबी के पास रख देते हैं। और इसके बाद एक रह गया डॉग, एक पेंगुइन, सबको ले चलो इसको बेबी को दे देते हैं। तो कितना सारा खिलौना बेबी के पास आ गया। अब बेबी बहुत खुश है।